परिंदों की ज़िंदगी को अगर हम घरेलू, पालतू और जंगली कुदरती माहौल में देखें तो उनकी खुराक, खेल-कूद और रहाइश में काफ़ी फ़र्क नज़र आता है। ये फ़र्क न सिर्फ उनके तर्ज़ ज़िंदगी को मुतासिर करता है बल्कि उनकी सेहत, आज़ादी और फ़ितरी आदात पर भी असर अंदाज़ होता है। खुराक, फूड, घरेलू परिंदों की खुराक ज़्यादातर इंसान फराहम करते हैं। उन्हें बाकायदगी से दाना, बेज, बाजरा, सूरजमुखी के बेज, फल और बाज़ औक़ात ख़ास तैयार शुदा फ़ीड दी जाती है ताकि वो सेहतमंद रहें। उनकी खुराक मुतवाज़िन होती है क्योंकि इंसान उनकी ज़रूरियात का ख़याल रखते हैं। दूसरी तरफ जंगली परिंदे अपनी खुराक खुद तलाश करते हैं। वो दरख्तों से बीज, फल, फूलों का रस, नेक्टर, कीड़े मकोड़े और बाज़ औक़ात छोटे जानदार खाते हैं। उनकी खुराक मौसम और माहौल के मुताबिक बदलती रहती है, जो उन्हें फितरत के करीब रखती है और उनकी बका की सलाहियत को मजबूत बनाती है। खेल और सरगर्मियाँ, प्लेइंग और एक्टिविटीज़। घरेलू परिंदे महदूद जगह में रहते हैं, इसलिए उनकी सरगर्मियाँ भी महदूद होती हैं। वो पंजरे में झूलों, घंटियों और दीगर खिलौनों से खेलते हैं। बाज़ औक़ात उन्हें पंजरे से बाहर निकाल कर भी उड़ने और खेलने का मौका दिया जाता है, लेकिन फिर भी उनकी आज़ादी मुकम्मल नहीं होती। उसके बरअक्स जंगली परिंदे मुकम्मल आज़ादी के साथ आसमान में उड़ते हैं। वो दरख्तों पर बैठते, एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते, अपने साथियों के साथ खेलते और फितरी अंदाज में ज़िंदगी गुजारते हैं। उनकी सरगर्मियाँ न सिर्फ तफरीह का ज़रिया होती हैं बल्कि शिकार, घोंसला बनाने और अपने दिफा के लिए भी ज़रूरी होती हैं। रहाइश, लिविंग होम वर्स वाइल्ड। घरेलू परिंदे आम तौर पर पंजरों, एवेरेज या घरों के अंदर मखसूस जगहों पर रखे जाते हैं। उनकी रहाइश इंसान के कंट्रोल में होती है, जहां उन्हें हिफाजत तो मिलती है लेकिन कुदरती माहौल की कमी होती है। जंगली परिंदे अपनी रहाइश खुद बनाते हैं। वो दरख्तों की शाखों, झाड़ियों, पहाड़ों या ज़मीन पर घोंसले बनाते हैं। उनका माहौल कुदरती होता है जहाँ वो मौसम, बारिश, हवा और दीगर हालात का सामना करते हैं। यही माहौल उन्हें मजबूत और खुद मुख्तार बनाता है। नतीजा घरेलू और जंगली परिंदों की ज़िंदगी में बुनियादी फ़र्क आज़ादी और इन्हिसार का है। घरेलू परिंदे इंसानों पर इन्हिसार करते हैं और महदूद माहौल में रहते हैं, जबकि जंगली परिंदे आज़ाद, खुद मुख्तार और फितरत के करीब ज़िंदगी गुजारते हैं। दोनों के अपने फ़ायदे और नुकसानात हैं, लेकिन जंगली ज़िंदगी परिंदों के लिए ज़्यादा कुदरती और मुकम्मल समझी जाती है।